कार न्यूस फ्लेस में आपका स्वागत हैं बढ़ते हैं आज की ताजा खबर की और मौसम विभाग सैटिलाइट से मले जानकारी के जर्ये मौसम का हाल बताता है लेकिन ग्रामी शेत्रों में किसानों का सध्यु पुराना अपना एक अलग सिस्ट्म है जिसे वो आने वाले मौसम का अंदाजा लगा लेते हैं आने वाले दिनों में देज सर्दी होगी या गर्मी या फिर बर्सात आने वाली है या फिर अब बर्शात नहीं आएगी ऐसी जो आनकारियर किसान अपने अस्तर पर पहले ही जुटा लेते हैं इस एक्रम में किसान बरसात नहीं आने का अंदाजा एक फूल के खिल जाने से ही लगा लेते हैं जी हाँ एक फूल ऐसा है जो बताता है कि अब बारिश का सीजन खत्म हो गया इस साल कम बारिश से परिशान रहे कुचामन शेतर के किसानों में अब बारिश की उमीद छोड़ दी है क्योंकि उनके मौसम के सिस्टम के मुताबिक कास के खिले फूल उन्हें बारिश की विदाई का संदेश दे रहे गाउं में लोग जानते हैं कि कास के फूल खिलने के बाद मौसम की विदाई तय है अब चारों तरफ खेले कांस के फूल बारिश की विदाई का संदेश दे रहे हैं गुपालपूरा निवासी प्रगतिशील के सान परसाराम बुगालिया ने बता कि खेतों की मेड और सडकों की किनारी लंबी घास में रूई जैसे कांस के फूल अब दिखने लगे हैं यह फूल बताते हैं कि अब बारिश नहीं होगी इसे फूल को देखकर पुराने लोग बारिश नहीं होने की भवश्यानी करते थे और आज की दार में किसान भी अपने बुजर्गों की ऐसी बातों पर अमल करते हैं इस बरस से बारिश कम होने से किसानों के फसले बरबाद हो गई किसान बारिश की आस लेकर आसमान की और ताक रहे थे लेकिन कांस के फूल खिल जाने के बाद उन्होंने अब बारिश की उमीद छोड़ दी है और फसल में हुए नुकसान को लेकर अब वो सरकार के और उमीद भरी नजरों से देख रहे हैं मोसम विवाग चाहे शेटेलाईर से मोसम की जानकारी देते हैं लेकिन गाओं में बड़े बुजरों के प्रकरती के संदेश से पता लगा लेते हैं कि कब बारिस होगी और कब नहीं होगी इसी की तहट आज गले ये कांस के फूल को देख कर किसान बारिस की आस सोड़ चुके हैं क्योंकि कांस के फूल खिलने के बाद में बारिस का मोसम हो जाता है इसका जिकर तुलशी दाशी दुवारा रामचरीतर मानस में भी किया गया है कि कांस के फूल खिलने के बाद में बारिस बुड़ी हो जाती है खंड-खंड हो जाती है, खंड-खंड का मतलब है कि कहीं-कहीं बारिस होती है और कहीं-कहीं नहीं होती है, बारिस का मोसम कथम हो जाता है, किसान अब बारिस की आज छोड़ चुके हैं, इस बरस कम बारिस से किसानों की पसलों को कासा नुक्सान हुआ है, किसान बारिस को ले